छींकते समय कई बार रीढ़ की हड्डी टूट जाती है, तो इसे कैसे ठीक किया जाता है? आइए 3D एनिमेशन से इसकी पूरी प्रोसेस को समझते हैं। इसके लिए सबसे पहले पेशेंट को बेहोश किया जाता है। इसके बाद पेशेंट की पीठ पर एक चीरा लगाया जाता है। इसके बाद कट को बड़ा किया जाता है। फिर जो हड्डी टूट गई थी उसे पकड़कर कुछ इस तरह से सीधा कर दिया जाता है। इसके बाद डॉक्टर अपने हाथों से इसके ऊपर बोन स्टिकिंग मेटल की एक प्लेट लगा देते हैं। इस प्लेट में 25 से ज्यादा होल होते हैं जिनमें नट कसे जाते हैं। प्लेट लगाने के बाद इसके दोनों तरफ पिकर लगा दिए जाते हैं ताकि ये प्लेट अपनी जगह से ना हिले। इसके बाद डॉक्टर इस प्लेट पर नट कसने लगते हैं। प्लेट में 25 नट कसने के बाद पेशेंट की पीठ पर टांके लगाकर उसे बाबू सोना करने के लिए घर भेज दिया जाता है। वैसे क्या आप भी 3D एनिमेशन वीडियो बनाना सीखना चाहते हो? अपनी राय कमेंट में जरूर बताना और ऐसी 3D वीडियोस देखने के लिए हमें फॉलो जरूर करें।